हेलो फ्रेंड्स, आज भिडियो रे आपन को स्वागत। फ्रेंड्स, शीत ऋतु आरंभ होगा मात्रे ही ठंडा खास सर्दी साधारण कथा होता है। यही दिन गुड़े प्राय जहाँ को देखिए काशिबा छिंकिबा नाक पोछिबा देखा मिल जाव। यही ऋतु रे कॉमन फ्लू रु बंचिबा बहुत कष्टकर हो जाए, किंतु एबे चिंता करिवार किछि नहीं, कारण आज यही वीडियो रे एपर केतोटी घरोई उपचार जानिबा जहाँ बहुत सहजरे बनाई पारे, ता भी निज रोषे घर व्यवहृत जिनस को नहीं, जार सेवन करने द्वारा ठंडा खास सर्दी समस्त रोग मुक्ति पाई पारे। तेबे चलतु आ डेरी नक जाने से सब उपाय। फास्ट टिप्स टी है हल्का उषुम लुण वाला पानी रे गर्गलिंग कले बहुत आराम मिलता है। यही पानी गोटे बा दुई डक पिंतु आउ यह दिन को 2 थर करंतु। लुण रे एंटीवायरल गुण थाए जहाँ बहुत लाभकारी अटे। सेकेंड टिप्स टी है अदा खंड को टिकिए कुटी दे पानी रे 2-3 मिनिट पर्यंत फुटाई नियंतु। यह पर पानी को छाणी नेबे और एथिरे महू मिसाई सेवन करंतु। तृतीय टिप्स टी है रसुण पाकुड़ा नियंतु, यह को हल्का छेची नियंतु, एथिरे महू मिसाई खांतु। यह दिन को 2 थर खातु। रसुण रे एंटी बैक्टीरियल एंटीवायरल गुण थाए जहाँ ठंडा सर्दी लाभकारी होता है। फोर्थ टिप्स टी है महू आपण खाली सेपरी खाई पारिबे बा 2 थर मिसाई मध्य पी पारिबे। फिफ्थ नंबर टिप्स टी है ग्रीन टी बने पियंतु। एथिरे महू मिसी पीवा द्वारा अधिक लाभ मिलता है। यह पीवा द्वारा तंटी दरज और बहुत नाकर पानी रू आराम मिलता है। 6th नंबर टिप्स टी है काढ़ा पाई कौन सब दरकार चलतु जानी नवा। काढ़ा बनाया अदा गोलमरीच तुलसी लवंग ये सब को कुटी नियंतु। यही सब पानी रे पकाई फुटाई नियंतु। जेबे पानी अधा रहिबो तेबे या को छाणी महू मिसाई पीबे। दिन को 2 थर पियंतु। या द्वारा मध्य ठंडा बहुत जल्दी दूर होता है। 7th टिप्स टी है डालचीनी पाउडर बनाई नियंतु। एथिरे महू मिसाई दिन को 2 थर गोटे चामच लेखा खातु। डालचीनी को ठंडा सर्दी मुंड बथार घरोई उपचार भाव जना जाए। 8th टिप्स टी है हल्दी पाउडर को गरम दूध रे भल भाव मिसाई राति शोइबा आगु यही दूध सेवन करंतु। 9th टिप्स टी है जदि काश सह कफ मध्य अच्छी तेबे अधा चामच गोल मरीच को देसी घी सह मिसाई खातु। काश कफरे आराम मिलिबो। तो तेबे फ्रेंड्स आउ सबुठु महत्वपूर्ण कथा है गरम पदार्थ ही सेवन करंतु, जेपरि सूप चा गरम पानी। तो फ्रेंड्स आज जदि आपको वीडियो पसंद आसला वीडियो को कर दिंतु गोटे लाइक। चैनल रे जदि नुआ आसथांती तेबे चैनल को सब्सक्राइब कर